أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم علمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إني أسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين آج ہماری جو قرآن کورس کہہ لیں قرآن کلاس کہہ لیں اس کا کون سا ڈے ہے جی چوتھا فورتھ ڈے ہے پہلے لیکچر میں ہم نے بس مختصر انٹروڈکشن ہی کروا سکے تھے اور ہم نے لیکن بہت اہم باتیں قرآن کے بارے میں سیکھی تھیں کہ جن کا ہمیں نہ پتہ ہو تو پھر قرآن کو اس کے بغیر ہی شروع کر دینا وہ اتنا فائدہ مند نہیں ہوتا بات سمجھ میں نہیں آتی ٹھیک ہے تو ہم ساتھ ساتھ یاد بھی کرتے جا رہے ہیں وہ تینوں باتیں سب کو یاد ہو چکی ہیں اور آج ہمیں وہ باتیں بتائیں گے زہیب کیا نام بھول جاتا ہوں فیضان بھائی ہاں جی فیضان بتائیں گے جی کہ سب ہیلپ کریں گے ان کی جی ہاں کل بھی ریوائز کی تھی کل بھی نہیں تھے چلیں ان کو ہم آج یاد کراتے ہیں سلمان چلیں آپ یاد کرائیں اللہ کی مخلوق بھی نہیں ہے تخلیق بھی نہیں ہے کلام ہے نظام قائم کیا جائے اللہ کی زمین پر اللہ کا حکم نافذ کیا جائے یہ تین باتیں ہیں میں کلام والی بات سب سے امپورٹنٹ ہے کہ پوری ایگزامپلس کے ساتھ ہم نے سمجھا تھا وہ آپ نے ایگزامپلس کسی سے سیکھ لینی ہے آٹھ تاریخ کو میں آپ سے سوال جواب شروع کروں گا ٹھیک ہے جی اچھا جی دوسرے دن ہمارا جو لیسن نمبر ون تھا وہ کیا تھا ہم نے سورہ فیل سے سٹارٹ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت اسی سال ہوئی تھی اور وہ سال کون سا تھا عبدالاحد عام الفیل اور کون سا ایئر کون سا بنتا ہے وہ تو مہینہ ہوتا ہے 570 عیسوی ٹھیک ہے 570 اے ڈی اچھا جی تیسرے دن ہم نے کیا پڑھا تھا لیسن نمبر ٹو کیا تھا جی کل سورۃ العلق علق اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ پہلی وحی جو ہے غار حرا میں کیسے نازل ہوئی تھی اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب آتے تھے جو بالکل پورے ہو گئے اور پھر پہلی وحی کے جو آیات ہیں وہ بھی ہم نے اسٹڈی کی تھیں اور سورۃ العلق کی وہ کتنی آیات ہیں پہلی کتنی بنتی ہیں علم الانسان ام عالم یعلم پانچ بنتی ہیں وہ پڑھی تھیں اور ہم نے اس سارے سنیریوں میں کل ایک اور چیز ایک ڈائیگرام بنائی تھی ہم نے ایک پوری تھیم بھی سمجھی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام سے جو سلسلہ شروع ہوا بعد میں ان کے اندر انبیاء اور آتے رہے آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پھر اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اولاد میں لکھ دی اس سے باہر کوئی نبی یا رسول نہیں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک اور ہم نے کیا سمجھا تھا کہ جیسے جنات کو اللہ تعالیٰ نے پہلے موقع دیا تھا کہ وہ نئے خیر اور شر میں سے چوز کریں اللہ تعالیٰ کی
इताअत को चूज़ करें, लेकिन जब उन्होंने नहीं चूज़ की तो अल्लाह ताला ने जिन्नात को कैंसिल कर दिया, उनके ऊपर लग गया काटा, और उनमें से जो टॉप का वो था जिन था, क्या नाम था उसका, इब्लीस, उसने भी, वो भी अल्लाह ताला ने उसको इतनी मेहरबानी उसके ऊपर की थी कि वो अल्लाह के मुकर्रब फरिश्तों की सफ़ों में शामिल हो गया, लेकिन उसने भी तकब्बुर किया तो अल्लाह ताला ने उसको भी रांदा दरगाह कर दिया, निकाल दिया अपनी मोहब्बत से, अपने अल्लाह ताला ने अपने जो उससे निकाल दिया, उसे अल्लाह के गज़ब का शिकार हुआ और वो रद्द कर दिया गया, और फिर अल्लाह ताला ने इंसान को यानी उनको एक कौम को दूसरी कौम से बदल दिया, उनको कैंसिल कर दिया और उनकी जगह पे फिर इंसान आ गए, और फिर बाद में यही हुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से भी कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने इस कदर नवाजा कि हर वक्त उनके दरमियान कोई ना कोई नबी या रसूल मौजूद होता था, हत्ता कि एक वक्त में कई एक से ज़ायद अंबिया भी एक वक्त में मौजूद होते थे, एक बस्ती में एक नबी, दूसरी बस्ती में दूसरा, और अल्लाह ताला ने कितना प्यार दिया उन्हें, क्या कहा उन्हें, अल्फाज याद हैं किसी को, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन, तमाम जहानों पर ही अल्लाह ताला ने उन्हें फजीलत दे दी थी, लेकिन फिर क्या हुआ कि वो अम्बिया को कत्ल करते रहे, अल्लाह ताला की नाफरमानी करते रहे, अल्लाह ताला की एक और काम वो करते थे, अल्लाह ताला की इताअत नौज़ुबिल्लाह वो अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते थे, मुख्तलिफ़ काम इस तरह के करते थे, मिसाल के तौर पर असहाबुस सब्त जो थे उनको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि एक आजमाइश थी कि हफ़्ते के दिन आप लोग ना जो काम कारोबार जो है वो शिकार वगैरह नहीं कर सकते, तो उन्होंने क्या किया कि हफ़्ते के दिन अल्लाह ताला उनको आजमाने के लिए जो कुछ मछेरे थे मछलियाँ वगैरह पकड़ते थे वो ज़्यादा वहाँ पर अल्लाह ताला भेज देता था मछलियाँ, तो अब उन्होंने लालच ऐसे की कि अब वो ये भी नहीं कर रहे थे कि नाफरमानी करें, ठीक है, तो उन्होंने चलाकी नौज़ुबिल्लाह अल्लाह को धोखा देने की कोशिश की, तो उन्होंने ना ऐसे नहरें सी खोद ली, नालियाँ सी खोद ली, तो पानी आता था तो मछलियाँ वो नालियों से घड़ों में चली जाती थी, तो हफ्ते के दिन वो नहीं पकड़ते थे उनको, तो आकर इतवार को और सोमवार को वो मछलियाँ पकड़ लेते थे, यानी वो जो हफ्ते वाली मछलियाँ होती थी वो इतवार पकड़ी तो है ना, घड़े में ही रही या जो भी है उन्होंने तो पकड़ ली ना, चाहे उसको हाथ में लेकर आएँ या नेट में रखें या घर में लेकर जाएँ या घड़े में रहें, उन्होंने तो पकड़ ली लेकिन वो हुज्जत यह करते थे कि ये देखें जी हमने तो पानी से इतवार को पकड़ी है या सोमवार को पकड़ी है, तो अल्लाह ताला के साथ नौज़ुबिल्लाह चलाकियां करने की कोशिश करते थे, इस तरह की हरकतें करते थे, फिर अम्बिया को कत्ल करते थे, हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम को उन्होंने कत्ल किया और अम्बिया को भी उन्होंने कत्ल किया नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, फिर भी अल्लाह ताला उनको ऐसी ढील देता रहा कि वो सहरा में थे, सज़ा में थे, फिर भी अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या किया, मन सलवा नाजिल किया, 12 चश्मे जारी कर दिए, बाज़ जगह पर हमें यह भी मिलता है कि एक बादल का साया उनके ऊपर रहता था, उनको अल्लाह ताला बार बार मौका देता रहा, हत्ता कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी जब उन्होंने नौज़ुबिल्लाह कत्ल करने की कोशिश की, शहीद करने की कोशिश की, तो फिर अल्लाह ताला ने उन्हें जैसे जिन्नात की नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें कैंसिल करके इंसान को कर दिया, इसी तरह बनी इसराइल को फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा, वबाऊ भी गज़ब मिनल्ला, अब तुम अल्लाह के गुस्से और गज़ब का शिकार हो चुके हो, उनको भी कैंसिल कर दिया। अब बनी इस्माइल जो थे, ये डायग्राम याद है ना सबको, फिर जो थे बनी इस्माइल, जहाँ पे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई नबी या रसूल नहीं आए थे, उनको फिर अल्लाह ताला ने क्या किया, वो जो जहालत आ चुकी थी, जहालत क्या होता है कि जो इल्म अल्लाह ताला की तरफ से आ रहा था, इल्म जो भी इंफॉर्मेशन इल्म मालूमात अल्लाह का पैगाम होता है वही इल्म होता है, उसके अलावा हर चीज़ मालूमात है, मुशाहदा है, कुछ भी है वो इल्म नहीं है, तो इल्म नहीं था उनके पास, तो क्या आ चुकी थी, जहालत आ चुकी थी, तो फिर अल्लाह ताला ने दोबारा से इल्म की रोशनी जलाई, और पहला जो वही का पहला लफ्ज़ था वो क्या था, इकरा, पढ़िए, यानी अल्लाह ताला ने दोबारा उनके लिए इल्म का बंदोबस्त फरमाया, पढ़ने का बंदोबस्त फरमाया, इल्म देने का बंदोबस्त फरमाया, और फिर हमने उस कल वाले सबक में पढ़ा है कि किस तरह अल्लाह ताला ने अल्फाज इतनी फरासत के साथ इस्तेमाल फरमाए हैं कि उसके अंदर बड़ा वाज़े नज़र आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो तजस्सुस था कि अल्लाह कौन है, अल्लाह का असल दीन क्या है और हक क्या है, अल्लाह की हक तरीके से इबादत करना क्या है, तो वो जो अल्फाज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाए वो इतने अगर हम वैसे पढ़ लें इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़,
अल्लाह के नाम से पढ़ लिए जिसने आपको पैदा किया, तो बात समझ में आ गई मुख्तसर सी। लेकिन कल हमने डिटेल में देखा था कि उसके अंदर बहुत सारे आंसर्स थे। अल्लाह ने अपने लिए रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि आपको पैदा करने वाला, आपको पालने वाला, आपको खाना देने वाला, आपको घर देने वाला, हर चीज़ पूरा उसके अंदर पूरी एक डीप मीनिंग है। और फिर अलग का बताया गया, साइंटिफिक नॉलेज भी है उसके अंदर कि कैसे माँ के पेट के अंदर इंसान अल्लाह ताला उसको पैदा करता है। फिर हमने साथ में सूरतुल मोमिनून में जाके देखा था कि पहले इंसान क्या होता है, नुतफ़ा होता है, फिर उससे लोथड़ा बनता है, लोथड़े से हड्डियाँ और हड्डियों के ऊपर फिर गोश्त चढ़ाया जाता है, फिर गोश्त चढ़ाकर उससे अल्लाह ताला एक बिल्कुल नई शक्ल में इंसान को बना देता है। और नुतफ़े से हमने फिर वालदेन के हकूक़ के ऊपर भी डिस्कस किया था। और फिर हमने ये भी देखा था कि वालदेन के आगे ज़िल्लत से झुक कर रहना है, उनके लिए दुआ भी करनी है, लेकिन कुछ हकूक़ औलाद को अल्लाह ताला ने दिए हैं वो वालदेन भी गसब नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो वो जुल्म होगा, गुनाहगार होंगे। जैसे वालदेन की नफरमानी पर औलाद गुनाहगार होती है, इसी तरह वालदेन अगर औलाद के हकूक़ गसब करें वालदेन तो वो भी गुनाहगार होते हैं, ये भी हमने देखा था। और नुतफ़े से ही अल्लाह ताला ने नुतफ़ा का वर्ड जहाँ पे भी यूज़ किया है वहाँ पर इंसान को उसकी औकात सिखाने के लिए, बताने के लिए उसको रिमाइंड कराया कि मैं और आप, कल हमने इसको देखा था, कहाँ से निकले हैं, अपने वालिद और वालदा के जिस्मों से निकले हैं। और नुतफ़ा जो होता है वो ऐसा नापाक कतरा होता है कि अगर वो निकल जाए तो फिर आपके ऊपर गुसल भी फ़र्ज़ हो जाता है, वरना आपकी ना नमाज कबूल होगी ना इबादत कबूल होगी और सारे मामलात। यानी इंसान इस कदर हकीर और जलील चीज़ है। और एक चीज़ कल रह गई थी, वो भी हम इसमें एक आयत मैं आपको सुनाना चाह रहा था तो वो आज मुझे याद आ गई तो वो भी सुना लेते हैं। सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया आखिरी रुकू में, आप सब, अलम यरल इंसान अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फ़इज़ा हुआ खसीमुम मुबीन व ज़रब लना मसलन व नसिया खल्क़। अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी औकात याद दिलाई। तकब्बुर सिर्फ़ अल्लाह के शायान है। कोई इंसान दूसरे इंसान को कहेगा तेरी क्या औकात है, मैं बड़ा हूँ, तो वो उसने तकब्बुर किया। तकब्बुर अल्लाह ताला की ओढ़नी है, अल्लाह ताला का की चादर है। हदीस शरीफ में आता है कि इसको मत खींचो। तकब्बुर सिर्फ़ अल्लाह को शायान है, ऐसे है जैसे अल्लाह के नऊज़ु बिल्लाह किसी ने जैसे बेपर्दा करने की कोशिश की है, उसकी चादर खींची, उसका लिबास खींचा, नऊज़ु बिल्लाह, गुस्ताखी की बहुत बड़ी, इतनी बड़ी बात है तकब्बुर। ठीक है, अपने आप को बड़ा कहना, तुम्हें पता है मैं कौन हूँ, तू जानता नहीं है मैं क्या कर सकता हूँ, ये इस तरह के तमाम अल्फाज जो हैं नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये किबर है, तकब्बुर है, अपने आप को बड़ा दिखाना, ज़मीन पर अकड़ कर चलना, सीरा चौड़ा करके चलना, किसी को शायान नहीं है सवाए अल्लाह ताला के। तो अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी औकात याद दिलाई है। अलम यरल इंसान अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन, सूरह यासीन में, कि क्या तुमने, क्या इंसान नहीं देखता, अन्ना खलकनाहु, कि हमने उसको बनाया, मिन नुतफतिन, नुतफे से, और नुतफा हमने देखा था इंसान के जिस्म के किस हिस्से से निकलता है, हम, मैं और आप सब वहाँ से निकले हैं, मिन नुतफतिन, के इंसान नुतफे से निकला है, फ़ाइज़ा हुआ खसीमुम मुबीन, फिर वो तड़ाक तड़ाक झगड़ालू हो गया, यानी वो अपने अल्फाज में कहेंगे फिर बदमाशियाँ करने लग गया, व ज़रब लना मसलन व नसिया खल्क़ा, और हमें मिसालें देता है अल्लाह ताला ने, ये सिर्फ़ अल्लाह का शयन है। इंसान भी ऐसे कहता है ना, तुम हमारी बिल्ली हमें ही म्याऊँ, नऊज़ु बिल्लाह, ये तकब्बुर की बात है, तुम्हें पता है तुम्हारी औकात क्या है, मुझे सिखाते हो। कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को ये नहीं कह सकता, इवन वालदेन भी औलाद को नहीं कह सकते, कोई बादशाह किसी रियाया को नहीं कह सकता, नहीं, हर एक ने आजजी और अपने आप को नीचा रखना है, सिर्फ़ अल्लाह बड़ा है। ये अल्लाह के अल्फाज हैं, अल्लाह को शयान है। वह ज़रा बलाना मसलन व नसिया खल्क़ा, और हमें बातें सुनाता है, और वह ज़रा बलाना मसला, हमें मिसालें देता है, वह नासिया खल्क़ा, और अपनी औकात भूल गया, नासिया भूल गया खल्क़ा, अपनी औकात के हमने इसे पैदा कैसे किया है। ये अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी औकात याद दिलाई है कि अल्लाह के आगे तकब्बुर ना करना, जैसे इब्लीस ने किया था। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया और इब्लीस कहे कि मैं मानूँ ना, अगर कोई इंसान तकब्बुर करता है तो वो भी ऐसे ही जैसे इब्लीस अल्लाह के आगे नऊज़ु बिल्लाह उसने तकब्बुर किया था, और फिर उसका क्या अशर हुआ, वही मामला उसका भी होता है। कौल अमन यूहिलज़ाम वही और अमीम, और फिर आगे अल्लाह ताला ने बताया कि इंसान ऐसे ऐसे कहता है कि जब हड्डियाँ गल गई तो फिर दोबारा कैसे पैदा होगा, और इस तरह की अल्लाह ताला ने, फिर खैर सूरह यासीन में जब जाएंगे तो इंशाल्लाह उसको स्टडी करेंगे। लेकिन समझने की बात यह, इसी तरह अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के बाद, उनके हुकूक के बाद वालदेन के हुकूक आते हैं। क्यों? जिस नुतफ़े से अल्लाह ताला ने पैदा किया वो वालदेन
वालिद से निकलता है और वालदा के पेट में इंसान पर एक एक सूरत पाता है नुतफे से इंसानी शक्ल में, और फिर वालदा के पेट से दुनिया में आता है। इसलिए अल्लाह और उसके रसूल के हुकूक के बाद वालदेन के हुकूक हैं। लेकिन हमने डिटेल में कल देखा है कि वो क्या चीज़ें हैं जहाँ पे अल्लाह ताला ने वालदेन को भी इजाज़त नहीं दी कि औलाद के ऊपर ज़ोर ज़बरदस्ती कर सकें। उसमें निकाह का मामला है, विरासत का मामला है, जहाँ पर भी अल्लाह ताला की नाफरमानी की बात आ जाए, अल्लाह ताला के हुकूक की बात आ जाए, उन सारे मामलात में वालदेन फोर्स नहीं कर सकते। उन मामलात में आप वालदेन की बात भी नहीं मानेंगे, लेकिन फिर भी उनके सामने जलील बन के रहेंगे, गुस्ताखी फिर भी नहीं करेंगे। ठीक है जी। तो आज आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो, बहुत लंबी नहीं करेंगे क्लास, क्योंकि वो पहली लेट स्टार्ट हुई है। इंशाल्लाह 8 से फिर हम ज़रा ना तफसील से अच्छे तरीके से दोबारा से कोशिश करेंगे, बेहतर तरीके से करें। अच्छा, अल्लाह ताला ने कुरान में बताया है कि वखलकनाकुम अज़वाजा, हाँ, अल्लाह ताला ने तुम लोगों को जोड़े जोड़े पैदा किया। जैसे वालदेन और नुतफा की बात हुई तो मर्द और औरत यानी इंसान भी जोड़ों की सूरत में पैदा हुआ, इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान में बताया कि हमने इंसानों के भी जोड़े बनाए और उन चीज़ों के भी बनाए जिनको तुम्हें नहीं मालूम। तो इस तरह हर चीज़ में हमें ना, अगर साइंस भी अब कहती है जोड़े मौजूद होते हैं, जो दरख्त होते हैं उसमें भी मेल और फीमेल होते हैं, एक से वो जो पोलन होता है वो निकलता है, मेल से फीमेल में जाता है तो वो फिर वहाँ से फल वगैरह निकलते हैं। इसी तरह जानवरों में भी होते हैं, और ज़रूरी नहीं है कि जोड़ा मेल फीमेल का ही हो। जो जानदार चीज़ें नहीं हैं उनको आप मेल फीमेल कहना ज़रूरी नहीं है, बस वो जोड़ा है, अल्लाह ताला ने उनको दो चीज़ों के जोड़े से एक चीज़ को चला दिया है। इसी तरह अल्लाह ताला ने अपने कलाम को भी कई जगह पे पेयर पेयर में किया है। अक्सर अगर आप कुरान पाक पढ़ें तो आपको ना पेयर में सूरतें नज़र आएंगी, सूरतुल मुद्दसर और सूरतुल मुजम्मिल, वो मिलते जुलते अल्फाज के साथ शुरू हो रही हैं और उनका कलाम और कुछ उनके अंदर गुफ्तगू जो है एक दूसरे को कम्प्लीट कर रही है। इसी तरह सूरतुल अलक है, उसमें क्या है, कहाँ से शुरू हुई बात, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम अल्लमल इंसाना मालम यालम। यानी अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म की बात बताई और फिर क्या कहा कि इल्म किससे सिखाया, कलम से। ये सूरतुल अलक है, और इसके पैर में जो हमें दूसरी सूरत नज़र आती है वो कौन सी बनेगी, सूरतुल कलम। ठीक है जी। और वो कौन सी, इसमें ये एक राय है, ज़रूरी नहीं है कि ये इसी तरह पैर में अल्लाह ताला ने क्यों, लेकिन हमें महसूस होती हैं एक सूरत दूसरी सूरत को कम्प्लीट करते हुए। तो ये जो सूरतुल कलम है इसमें अल्लाह ताला ने नून वल कलम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, के अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कलम की कसम अल्लाह ताला ने खाई है, नून वल कलम वमा यस्तुरून, के ये सूरतुल कलम ज़रा निकालिएगा इसमें से, के कसम है किसकी, कलम की, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, और कलम जो कुछ लिखती है। कल हमने क्या डिस्कस किया था, सबसे पहले अल्लाह ताला ने क्या चीज़ पैदा फरमाई, कलम, और उसके बाद क्या पैदा फरमाया, लोह, और उसके बाद फिर बाकी मखलूकात। तो कलम जो है वो फिर जो हम भी इस्तेमाल करते हैं ये भी लिखती है, क्योंकि इसलिए इसको भी हम कलम कह देते हैं। इसके अंदर अल्लाह ताला ने सूरतुल कलम में जो शुरू की आयात हैं उसमें ये अगर निकाल लेते हैं तो ये है सूरत 29वें पारे की दूसरी सूरत है, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, के कसम कलम की और जो कुछ कलम लिखती है, चाहे लोहे कलम पे लिखा जाए, चाहे जो इल्म हम सीखते हैं नसल दर नसल आगे तक पहुंचता है उसकी कसम हो, मा अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, बेशक आप अपने रब की नेमत से क्या नहीं है, बिमजनून, मजनून नहीं है। अब यहाँ पे बात समझें, जज़ाकअल्लाह। कल हमने क्या डिस्कस किया था कि अल्लाह ताला हमेशा दुनिया के निज़ाम को चैलेंज करता है, जो कुछ भी इंसानों ने बनाया, जो कुछ भी इंसानों ने अपनी इफ्तरा से चीज़ों को किया, वो अल्लाह के निज़ाम के अगेंस्ट होता है। इंसान जो भी चीज़ अपनी मर्ज़ी से करेगा तो वो अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो गया ना,
अगर उसने अल्लाह की मर्ज़ी से किया तो वो तो अल्लाह की चीज़ हो गई। समझ आ गई बात? तो अब क्या हुआ था कि जहालत आ गई थी, बुतों की पूजा आ गई थी, तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या सिखाना शुरू किया? इल्म सिखाना शुरू किया। तो क्या था वहाँ? तो बुतों की पूजा हो रही थी, वहाँ तो जहालत थी। अंधेरे में मोमबत्ती जला दे तो अंधेरा ख़त्म, खलास। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अंधेरे को तो कभी भी पसंद नहीं होगा कि रोशनी जले, ठीक है। शर को तो कभी भी पसंद नहीं होगा कि खैर आए, तो शर को ख़त्म होना पड़ेगा ना। ऐसे तो नहीं हो सकता कि आग भी और पानी भी हो, अंधेरा भी हो और रोशनी भी हो, ऐसे तो नहीं हो सकता ना। जहाँ पर रोशनी है वहाँ अंधेरा नहीं है, जहाँ पर अंधेरा है वहाँ पर रोशनी नहीं है। इसी तरह जहाँ पर शर है वहाँ पर खैर नहीं है, और जहाँ पर खैर है वहाँ पर शर नहीं है। समझ आ रही है बात? तो जहालत है जहाँ पर, वहाँ पे इल्म आ गया तो जहालत ख़त्म। तो अब एक बंदा है या कोई भी निज़ाम है, उसको तो वो बड़ा मुख्तलिफ़ लगेगा ना, वो एक्सेप्ट करेगा भला। मिसाल के तौर पर किसी जगह पर कोई भी सिस्टम चल रहा है, अब आप उसको चैलेंज करें, एक जगह पर झूठ धोखा फ्रॉड सब कुछ चल रहा है, तो वहाँ पे कोई अच्छा ईमानदार एसपी आ जाए, पुलिस वाला आ जाए, इंस्पेक्टर आ जाए, एसएचओ आ जाए, तो वो तो सब ख़त्म करेगा, तो वो तो बर्दाश्त नहीं करेंगे ना। जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसके लिए वो काबिल बर्दाश्त नहीं होगा। मुझे अपने वालिद साहब की एक बात याद आ गई कि कॉलेज में थे ना वो, तो वो मैं भी छोटा होता था तो कभी चला जाता था, तो उन्होंने क्लास स्टार्ट की तो वो स्टूडेंट्स ना आए क्लास में ना, वो बाहर क्रिकेट खेलते रहे। तो वालिद साहब ने उनको कोई पेनल्टी की होगी, क्या किया होगा वो मुझे याद नहीं है। तो अब मैं छोटा था, उन्होंने कहा ये छोटा है, तो वो आपस में बैठे थे, मैं भी उधर पास बैठा था, तो वो कहते हैं ये क्या दकियानूसी इंसान है। मुझे अभी अल्फाज भी याद हैं, तो मैं बाद में बड़ा सोचता रहा ये दकियानूसी का क्या मतलब होता है। बड़ा हुआ था पता चला दकियानूसी का मतलब होता है पुरानी सोच वाला, इसको कोई समझ ही नहीं है। उनका तो मॉडर्न सोच है भाई, क्लास में जाना है जाएँ, नहीं जाना ना जाएँ। तो क्या था कि जो सिस्टम था ना, जो एक मज़े वाला माहौल था, अब उसको कोई डिसिप्लिन लाने की कोशिश कर रहा है तो उसको वो लगेगा ये दकियानूसी है, इसकी सोच ही बड़ी अजीब है, गलत लगेगा ना। समझ आ रही है बात? आज के दौर में मिसाल के तौर पर आप सबको पता है कि पैसे किसी के पास 10,000 भी हों एक्स्ट्रा तो कहाँ रखते हैं? बैंक में रखते हैं ना, ऐसे ही है ना। और लेन देन किससे करते हैं? किसके ज़रिए? करेंसी नोट से करते हैं ना, रुपए से करते हैं, डॉलर से करते हैं। तो अगर आपको कोई बंदा आकर कह दे कि ये रुपया और डॉलर है ही गलत, ये कुछ नहीं है, तो आप क्या समझेंगे? कहेंगे ये पागल है, ऐसे ही समझेंगे ना, ऐसे ही है ना। जब तक आपको बात समझ में ना आ जाए, ठीक है। मिसाल के तौर पर आप सबके पास अभी फ़र्ज़ करें किसी के पास 50 हैं, किसी के पास 100 हैं, किसी के पास 500 हैं। मैं सबसे कहता हूं अपने इधर ज़रा सिक्योरिटी का मसला है, रात को चोरी हो जाती है, को बटवा चोरी हो जाता है, कुछ होता है, सब ऐसे करें ना, अपने अपने पैसे मुझे जमा कराएं, मुझसे रसीद ले लें, ठीक है। क्या करें? मुझसे रसीद ले लें, तो फिर आप मुझे रसीद दिखाना, मैं आपको पैसे दे दूँगा। बाद में मैं ऐसे करूँ, अगले दिन मैं आपसे कहूँ कि देखें जी रात को ठंड बहुत थी ना, तो वो जो रसीदें मैंने आपको दी उनकी वैल्यू गिर गई है। जिसकी 500 की रसीद थी ना वो 300 की रह गई है, जिसकी 1,000 की थी रसीद उसकी 600 की रह गई है, ठीक है। तो सुबह फिर आप जो मुझे जिसने 500 दिया था उसको मैं 300 दे रहा हूँ, वो भी कहे हाँ भाई वैल्यू गिर गई है रसीद की। मैं आपको थोड़ी सी कॉन्टेक्स्ट में बात भी समझा रहा हूँ, यही हिसाब है हमारी पेपर करेंसी का भी। ये जो नोट चल रहे होते हैं ना, इनका ये होता है, आपसे गवर्नमेंट ने सोना चांदी आपकी चीज़ें वो ले लेते हैं, आपको रसीद दे देते हैं, ये जी 500 आपका है, 500 रुपये आपके, 500 रुपये क्या है भाई, मुझे तो बताएं, एक तोला सोना है। असल जो करेंसी होती थी ना इंसानों के लिए, जो करेंसी इस्लाम में भी है और वैसे भी जो एग्रीड अपॉन करेंसी है, वो थी कि जिसके अंदर उसकी वैल्यू हो, सोना चांदी या अजनास या कोई भी चीज़। तो अंग्रेज़ ने, यहूदियों ने एक ऐसा सिस्टम बनाया कि वो सोना चांदी और असल वैल्यू ले ली, आपको रसीद दे दी। ये जो पेपर होता है ये, इस पर तो कुछ नहीं होता ना शुमाइल, जो नोट होता है उस पर तो खाली लिखा होता है 500 रुपया, असल तो उसकी वैल्यू नहीं होती ना, वो पीछे से कह देते हैं रुपया गिर गया। तो जो आपका सोना था 1,00,000 रुपये का, वो अब कितने का हो गया? 1,50,000 रुपये का। जो आप 1,00,000 में सोना ले सकते थे, अब आपको इसके लिए ज़्यादा रसीदें देनी पड़ेंगी, यानी कि आपकी रसीद की वैल्यू गिर गई।
अभी मैंने आपको कहा था कि ये जो पेपर करेंसी होती है कुछ नहीं होती, तो आपको मैंने आपको क्या लगा कि ये पागल है पता नहीं, ऐसे ही अभी आप लोगों ने कहा है ना कि यार कि क्या फजूल बात की है। लेकिन जब मैंने आपको लॉजिक समझा दी तो अब आपको समझ आ गई कि ये पेपर करेंसी क्या है, क्या है जी, धोखा है, क्या है, धोखा है। ई बनूर्क ई इकबाल ने कहा ना कि ई बनूर्क ई फिक्रे चालाक यहूद, कि जो बैंकिंग सिस्टम है पेपर करेंसी सिस्टम है ये यहूदियों के बनाया हुआ एक चालाक एक साजिश है। इसी तरह कोई भी सिस्टम जब चल रहा होता है तो अचानक आप उसको कह दें ये सब गलत है तो वो लोग ये समझते हैं ये पागल है। तो जहालत में यही मामला था कि मक्का मौजमा में वो बुतों की पूजा करते थे, बुतों से मांगते थे, बेटियों को ज़िल्लत समझते थे, बेटों को इज्जत समझते थे, बेटी को पैदा होने पे दफना देते थे, ऊँट को पानी पिलाने पे झगड़ा हो जाता था, नस्ल दर नस्ल चलता रहता था, सब कुछ ही उल्टा था, आवे का आवे ही बिगड़ा हुआ था। और ये सब क्या था, जहालत थी, क्या था, जहालत थी। तो उसमें इल्म आ गया तो जाहिल को इल्म यही लगेगा कि ये गलत है, या तो इस बंदे के कोई मसला हो गया, इसको कोई समझ नहीं आ रही या कुछ, इसको जुनून का दौरा पड़ गया, वो बिल्कुल गलत लगेगा उसे, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मुशरिकीन भी कहने लग गए थे और एक मामला इस तरह का बन गया था। तो अल्लाह ताला ने फिर ये जो सूरतुल कलम है ना, इसमें किसकी कसम खाई, कलम की, यानी इल्म जिसके ज़रिए से सिखाया जाता है कि ये जो नॉलेज है ये आपको दिया जा रहा है, मा अंता बिनियमति रब्बिका बिमजनून, आप मजनू नहीं हैं। وَإِنَّكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी हिम्मत बंधाई कि आपके लिए बहुत बड़ा अजर है ये जो आप तकलीफ़ उठा रहे हैं, लोगों की ताने सह रहे हैं। और आपको पता है वो जो हज़रत खतीजा ने कहा था कि आपका बेहतरीन अखलाक है, आप गरीबों के साथ अच्छा सलूक करते हैं, नदारों की मदद करते हैं, वही गवाही अल्लाह ताला भी दे रहा है कि وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, आप बहुत बड़े अखलाक के मालिक हैं। फसा तुब सिरु व युब सिरून, सो अन करीब तुम भी देख लोगे और ये काफ़र भी देख लेंगे, बी अय कुमुल मफ्तून, के तुम दोनों में से दीवाना कौन है। अभी मैंने आपको एग्जांपल करके बताई जो बच्चों को भी समझ आ गई होगी कि जो बैंकिंग सिस्टम है पेपर करेंसी है, जब आपको नहीं पता मैं कहूँ सब गलत है कुछ नहीं है तो आप कहेंगे ये तो पागलों वाली बात कर दी, लेकिन जब आपको लॉजिक के साथ बात समझ आ गई तो आपको पता चल गया कि ये बैंकिंग सिस्टम पागलों वाली बात है। हक बात यह है कि चाहे सब नहीं मान रहे इसको, लेकिन जिसको समझ आ जाए वो सही होगा चाहे वो दो चार हों। इसी तरह यही बात अल्लाह ताला फरमा रहे कि बिअय्युकुमुल मफ्तून, बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि दीवाना कौन है, ये काफ़र हैं या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इस वक्त वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे थे, वो ताकत में थे, वो ज़्यादा थे, तो इसलिए जब बहुत ज़्यादा कोई बात कही जा रही हो तो फिर इंसान के भी कन्फ्यूज़ होने के चांसेस होते हैं ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बिल्कुल फर्म किया, इन रब्बा का हुआ आलमु बिमन ज़ल्ला अन सबीलिही व हुआ आलमु बिल मुहतदीन, आपका रब खूब जानता है, अल्लाह खूब जानता है कि कौन भटका हुआ है रास्ते से और कौन हदायत याफ्ता है, यानी कि ये सारे जाहिल हैं, ये सारे गुमराह हैं, ये सब रास्ते से भटके हुए हैं, असल में हदायत याफ्ता वो अकेले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थे उस दौर में। अल्लाह ताला ने फिर कलम की कसम खाई और कलम की कसम खाकर ये बताया कि असल में हदायत याफ्ता सिर्फ अकेले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, सारे अहले मक्का और आसपास के लोग और उस वक्त की सारी दुनिया के लोग ही जहालत में थे। अब ये बताएं अब्दुसुबहान के वल कलम ही, जो अल्लाह ने कहा है कि कलम की कसम, अब्दुलहद, अगर कोई किसी को इस तरह से कहता है जैसे हम सुनते रहते हैं तुम्हें तुम्हारी माँ की कसम, तुम्हारे बच्चे के सर की कसम, ये काम कर दो, तो ये कैसा है? ये दरअसल हमें हिंदुओं से कुछ मूवीज़ भी देखते रहते हैं, पता नहीं किस किस की कसम खाते रहते हैं वो लोग, कुछ हमारे कुछ उनके साथ हिस्ट्री रही है, अभी तक हमारे अंदर वो चीज़ें मौजूद हैं, तो हम कस्में खाने लग जाते हैं, कभी किसी पीर की खा ली, कभी किसी चीज़ की खा ली, कभी किसी को कह दिया तो मैं तुम्हारी कसम, नऊज़ु बिल्ला। फुकहा का, मुफस्सिरीन का कि अक्सर की ये राय है कि जज़ाकल्ला के खालिक को तो शायान है कि वह अपनी मखलूक में से जिसकी चाहे कसम खा ले,
खालिक को तो शायान है कि वो अपनी मखलूक में से जिसकी चाहे कसम खा ले, सितारे की कसम खा ले, कलम की कसम खा ले, किसी भी चीज़ की कसम खा ले, सुबह की खा ले, शाम की खा ले, वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा। लेकिन मखलूक के शायान नहीं है कि खालिक के अलावा किसी की कसम खाए। ठीक, मखलूक को शायान नहीं है कि खालिक के अलावा किसी की भी कसम खाए। कसम खाने का मतलब ये होता है कि उसको रेफरेंस रखें। हमारे मामलात में गवाह और रेफरेंस सिर्फ अल्लाह है, वो अल्टीमेट रेफरेंस है। इसलिए अगर अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाएगा तो वो शिर्क की एक किस्म बन जाएगी। ठीक है, अल्लाह के अलावा किसी की कसम खा नहीं सकते, याद रहेगा सबको। अक्सर हम सब खा लेते हैं ना, नऊज़ु बिल्लाह, हमें पता ही नहीं है ये बात। किसी भी मखलूक के लिए ये जायज़ नहीं है कि अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाए। अल्लाह की कसम खा सकते हैं, अल्लाह की कसम, और वो भी कसम एक बहुत बहुत बड़ा कलमा है, बात बात में नहीं खानी चाहिए। जब उसको बिल्कुल सही और हक बात बंदा कर रहा हो, ऑथेंटिक बात कर रहा हो, उस वक्त में अगर कसम खानी पड़े तो खाए। समझ आ गई जी बात? ठीक है जी, तो सूरतुल कलम का रेफरेंस मैंने आपको सूरतुल अलक के हिसाब से बता दिया। असल में क्योंकि वो उसके पैर में बन रही है सूरतुल अलक के, दूसरी वही कौन सी थी? पहली वही थी सूरतुल अलक, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। दूसरी वही कौन सी थी? हाँ, दूसरी वही जो थी वो थी सूरतुल मुद्दस्सिर। और सूरतुल मुद्दस्सिर क्या है, पढ़ लें थोड़ी सी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة المدثر की आयत नंबर एक से लेकर सात तक जो है वो दूसरी वही थी। يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر। यहाँ तक जो है ना ये दूसरी वही है। और इसका मामला क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जैसे हमने कल पढ़ा था कि जब गारे हिरा से तशरीफ़ लाए थे तो थोड़ी सी घबराहट कपकपी की कैफियत हो गई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़ लपेट कर सो गए थे, आराम करने लगे थे। उसके बाद कुछ वक्फा हुआ और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही नाजिल हुई। ठीक है जी, और या अय्युहा, जब आप किसी को, एक तो होता है या ए, किसी को बुला दें या आम ज़ुबान में ओ कह देते हैं, तो अय्युहा जो किसी चीज़ से कोई चीज़ बिलोंग करती है, या अय्युहल मुद्दस्सिर, मुद्दस्सिर कहते हैं चादर में, कपड़े में, बिस्तर में लपेट कर लेटा हुआ बंदा, उसको मुद्दस्सिर कहते हैं। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए लपेटने वाले, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए ओढ़ लपेट कर लेटने वाले। कुम, कुम किसे कहते हैं? उठ। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये मौजज़ा अता फ़रमाया था कि वो मिट्टी के अगर कुछ बनाते थे परिंदे तो कोई मुर्दा होता था तो उसको भी अल्लाह ताला ने उनको मौजज़ा दिया था कि उसको भी वो अगर ये कहते थे कि कुम बिइज़्निल्लाह, कि अल्लाह के हुक्म से उठ के खड़े हो जाओ, तो अल्लाह ताला उसको ज़िंदा कर देता था। ठीक है, कुम बिइज़्निल्लाह कहते थे। कुम का मतलब क्या हुआ? उठो, खड़े हो जाओ। कुम, उठिए, खड़े हो जाइए। फ़ा पस, अनज़िर, नज़ीर किसको कहते हैं? डराने वाला। फ़ा अनज़िर, और डराइए लोगों को। कुम फ़ानज़िर, और लोगों को डराइए। अब डराने की क्या बात है जी यहाँ पे? हाँ, वॉर्न कर दें, यहाँ पे सही होगा, वॉर्न, खबरदार कर दें कि ये जो मामला जाहिलियत का जिसमें तुम लोग पड़े हुए हो, बुतों की पूजा कर रहे हो,
अल्लाह के साथ और शरीक ठहराए जा रहे हो, ये सब गलत है। इनको डरा दो कि अल्लाह ताला के गज़ब का शिकार हो जाओगे अगर ये शिर्क ना छोड़ा तो। अगेन कुरान का मेन टॉपिक क्या है? शिर्क। शिर्क को ख़त्म करना कुरान का मेन टॉपिक है। कुम फ़ानज़िर, उठिए और डराइए लोगों को, ख़बरदार कीजिए। व रब्बका फकब्बिर, और साथ में क्या कीजिए? व रब्बका फकब्बिर। अपने अभी तक अल्लाह का वर्ड नहीं यूज़ हुआ, आप देख रहे हैं दूसरी वही है। व रब्बका फकब्बिर, अल्लाह ताला अपने आप को इंट्रोड्यूस करा रहा है, वो जो तजस्सुस है ना, उस तजस्सुस के आंसर्स कर रहा है। व रब्बका फकब्बिर, कि जिसने आपको पाला पोसा, जवान किया, खिलाया पिलाया, छत दी, लिबास दिया, माँ बाप दिए, दाई का बंदोबस्त किया, सारे मामलात किए, व रब्बका फकब्बिर, उसकी बड़ाई बयान कीजिए। अभी तक अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि अल्लाह की बड़ाई बयान करें। अल्लाह ताला बता रहा है कि ऐ ओढ़ लपेट कर सोने वाले, लेटने वाले, उठो और लोगों को डराओ, लोगों को ख़बरदार करो, और जिसने तुम्हें पाला है उसकी बड़ाई बयान करो। जिसने तुम्हें पाला है यानी सब कुरैश वालों को भी, सब इंसानों को भी, तमाम मखलूकात को भी, उसके बारे में लोगों को बताओ। ये क्या हो रहा है? वो इल्म से देख लें, ये इल्म अल्लाह ताला बता रहा है कि जाहिलियत है, जहालत है, उसमें अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि जिसने इन सब को पैदा किया है, जो इन सब को खाना खिलाता है और आपको भी खाना खिलाता है, आपको भी लिबास दिया, आपको भी छत दी, सबको उसके बारे में बताइए। व रब्बका फकब्बिर। क्यों खुबैब? खुबैब नाम है ना आपका? हाँ, समझ आइए, आज खुबैब बहुत थका हुआ है। वसियाबका फतहिर, और अपने कपड़ों को पाक रखिए, यानी अब आप अपने आप को ज़रा पाक रखें, रेडी रखें, प्योरीफाइड रखें, ताकि ये खैर और हक का काम, पाकीज़गी, यानी ज़मीन को भी आपने शिर्क से पाक करना है तो ख़ुद भी अपने आप को भी पाक रखें आपके, यानी ये एक जनरल मुहावरा तन भी अरब कहते थे कि ज़रा पाकबाज हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक बहुत पाकबाज थे, कोई शिरकी गलाजत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर नहीं थी, कोई और नापाकी, कोई ऐसी चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब से भी नहीं गुजरी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पाक रहने वाले थे। ये एक रिमाइंडर के लिए है कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क और उसकी इकसाम और दुनियावी पाकी नापाकी से पाक हैं, इसी तरह आपने दुनिया को भी शिर्क से पाक करना है। वर रुजा फहजुर, और नपाकी से दूर रहिए। वला तमनुन तस्तकसर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत खदीजा ने क्या फरमाया था कि आप कमा कर देते हैं नादारों को, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर नहीं भी होता था तो कमा कर, एफर्ट करके, काम करके भी गरीबों की, दूसरों की मदद करते थे, और हमारे पास एक्स्ट्रा चीज़ों फिर भी हम नहीं देते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह बेलौस करने वाले थे लोगों के साथ खैरख्वाही, तो वही उसी का रिमाइंडर है कि वला तमनुन, ममनून होना क्या होता है? शुक्रिया अदा करना। तो शुक्रिया किस चीज़ का अदा किया जाता है? जब कोई आपके साथ अच्छा करे, तो तमनुन का मतलब क्या हो गया? नेकी करना, किसी के साथ एहसान करना। वला तमनुन, इसलिए नेकी मत करना, तस्तकसर, ताकि तुम बढ़ा के वापस लो। तस्तकसर अक्सर से आप याद रख लें, अक्सर क्या होता है? ज़्यादा। तस्तकसर, आप उसको ज़्यादा, ता शुरू में लग गया तस्तकसर, कि आप उससे ज़्यादा एक्सपेक्ट करें। हम क्या करते हैं? हम अक्सर खाना इसलिए कहते हैं नथिंग इज़ फ्री इन दिस वर्ल्ड, आजकल कोटेशन बनी हुई है, खाना भी अगर कोई खिला रहा है तो उसके पीछे कोई मकसद होगा। अब तक तो यहाँ पर जुल्म की अक्सर हम बात करते हैं कि ये दुनिया जुल्म और सितम से इस कदर बढ़ चुकी है, भर चुकी है, कि वालिदैन भी, बहुत कम वालिदैन होंगे, कुछ माएँ शायद मौजूद हों जो अपने औलाद की बेलोस उसकी तरबियत करती हैं, उसके साथ अच्छा सलूक करती हैं, वरना वालिदैन भी यही सोच रहे होते हैं कि इसको अच्छा खिलाओ पिलाओ, इसके साथ अच्छा सलूक करो, ताकि ये मुझे बढ़ा कर वापस करे, ताकि ये मुझे कमा के दे, कल ये पाँव पर खड़ा हो तो मेरी भी इज्जत करे। बेलोस खिदमत वालदेन के अंदर से भी आज के जुल्म के दौर में अनफॉर्चुनेटली निकल गई है, और औलाद के अंदर तो कहाँ रही होगी कि वो भी वालदेन के साथ इसलिए अच्छा सलूक कर रही होती है, अच्छा बात कर रही होती है कि मुझे पैसे मिल जाएं, मुझे मेरी ज़रूरियात पूरी कर दें, और जब वो थोड़ा सा सर बाहर निकालती है तो सबसे पहले वालदेन को भी, वालदेन को नौज़ुबिल्ला ठुकरा देती है। तो मेहमान को खाना खिलाना बगैर किसी मकसद के, ठीक है, ये भी
ये तो ख़त्म ही होकर रह गया। कोई भी किसी के साथ कोई नेकी कर रहा होता है, ज़्यादातर ऐसे ही होता है कि वो यही एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि मुझे ज़रा इससे कोई ना कोई फ़ायदा हो। वला तमनुन तस्तकसर, ये हमारे लिए भी रिमाइंडर है, कभी नेकी एहसान इसलिए नहीं करना कि आपको बढ़कर मिले। आपने बेलोस दूसरे की खिदमत करनी है, दूसरे के साथ एहसान करना है, दूसरे के साथ अच्छा मामला करना है, जैसे कि आप तमाम के साथ आपके ये ज़िम्मेदारान और नाज़मीन कर रहे हैं। शुमाइल ने क्या दे देना है सलमान को, खुबैब से क्या फ़ायदा उठा लेंगे ज़बीउल्लाह? पॉसिबल ही नहीं है। ज़बीउल्लाह पता नहीं किधर होंगे, कहाँ होंगे जब शुमाइल और खुबैब अपने किसी मुकाम पे पहुँचेंगे, ठीक है? और जो अगर कोई फ़ी वगैरह इन्होंने आपसे थोड़ी बहुत रखी हुई है तो वो तो उससे तो यहाँ शायद बिजली का बिल भी पूरा ना हो, और वो आपके सारे मामलात को भी देख रहे होते हैं, आपको अच्छा खाना भी खिला रहे होते हैं, आपको अभी मैं जब इनके साथ बैठता हूँ तो मैं नोट कर रहा होता हूँ, उन्हें इतनी फिक्र हो रही होती है कि किसी बच्चे के मार्क्स कम ना आए, किसी के पेरेंट्स परेशान ना हो, कोई बीमार ना हो जाए। पहले ये मस्जिद में कैंप करते थे, वहाँ पर सर्दी गर्मी का मसला होता था, ठंडे गर्म पानी का मसला होता था, फिर उन्होंने हॉस्टल्स में करना शुरू किया। इस दफ़ा अल्लाह ताला ने इनकी एफ़र्ट को कबूल किया तो इतनी बेहतरीन जगह पर आपको फर्निश्ड रूम्स में कारपेटेड जगह पे आप लोगों का ये कैंप और क्लासेस हो रही हैं, गर्म ठंडा पानी मौजूद है, अच्छा खाना मौजूद है। फैज़ान दिन रात आपके साथ मेहनत कर रहे होते हैं, क्या दे सकते हैं आप फैज़ान को? कुछ भी नहीं, दुआ के अलावा आप कुछ भी नहीं दे सकते अब्दुल सुबान। तो ये जो जज्बा अब भी कुछ लोगों में मौजूद है ना, ये जब आप लोग ज़िंदगी में जहाँ पे भी जिस मौके पे हों, आप लोगों ने इसको ऐसे पास ऑन करना है कि आपसे आगे आने वाली जो नस्लें और जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ आप अच्छा सलूक करें, वालदेन के साथ अच्छा सलूक करें। इनके एहसान का बदला आप इस तरीके से दे सकते हैं कि आप बाकी इनके साथ, तो आप अल्लाह ताला ने इनको जो मुकाम दिया है, आपसे आगे किया, आपसे बड़ा बनाया, वो तो आप नहीं कर सकते, लेकिन आप आगे दूसरों के साथ करें। लेकिन यही सोच कर करें कि मुझे बेलोस दूसरे के साथ एहसान करना है, मुझे कोई इससे रिज़ल्ट एक्सपेक्टेड नहीं है, बस मुझसे मेरा अल्लाह राज़ी हो जाए। वला तमनुन तस्तकसर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही करते थे, फिर भी एक रिमाइंडर है और हम सब के लिए भी रिमाइंडर है। वली रब्बिका फसबिर, और क्या करें, अपने रब के लिए सब्र करें। सब्र कब करना पड़ता है? जब मुश्किल आए। मुश्किल क्या आई हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सौरा, यानी एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स, दूसरी तरफ कौन था? अभी हमने सूरतुल फील में पढ़ा है कि 60,000 उस तरफ से आ रहे थे, हाथी भी थे, ताकत भी थी, वो कॉलोनियल राज भी था, उनके पास बैरी बेड़ों की सपोर्ट भी थी, पैसा भी था। इस तरफ कौन थे? 12-14,000, और उनको लीड कर रहे थे अब्दुल मुतलिब। मुकाबला नहीं कर सकते थे, तो उन्होंने क्या किया शुबैल? क्या किया? अल्लाह के हवाले कर दिया। और जो अल्लाह के हवाले कर दे, वमन यतवक्कल अलल्लाह ही फहुवा हस्ब, अल्लाह ताला ज़रूर उसको पूरा हो जाता है। और यहाँ पे क्या था कि जहालत पूरी दुनिया में, शिर्क ही शिर्क था, वहदानियत मौजूद ही नहीं थी, तमाम तर इंसान शिर्क में मुबतला थे, और वहाँ पे भी, उसमें भी, उस दौर में भी सबसे ज़्यादा शिर्क मौजूद था कि अल्लाह के घर के अंदर जो वहदानियत की जगह थी उसी के अंदर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस नहीं, बारह नहीं, पचास नहीं, सौ नहीं, 200 नहीं, 300 नहीं, 360 बुत। सबसे ज्यादा शिर्क जहां पे था वहां पे अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमा दिया। आपका क्या नाम है? आप इधर आ जाए। वहां पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मबूस फरमा दिया, ठीक है? अब क्या है, वन मैन अगेंस्ट द होल वर्ल्ड। और यही नहीं, जिन्नात और शयातीन भी, समझ आ रही है? एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उस तरफ रूम की सल्तनत, फारस की सल्तनत, सुपर पावर्स, और मक्का की जाहिलियत। और अबू जहल इस कदर बुरा इंसान था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि मेरे दौर का फिरौन मूसा के फिरौन से भी बदतर है। यानी वो जो फिरौन था वो क्या करता था, बेटों को पैदा होते ही कत्ल कर देता था, एक साल कत्ल करता था, अगले साल छोड़ देता था, ठीक है? ताकि वो उन्हें मजदूर भी तो चाहिए होते थे ना, गुलाम भी चाहिए होते थे। कत्ल कौन करते थे? फिरौन के सिपाही। और अबू जहल की क्या हालत थी,
मैंने आपको वाकया बताया था कि बेटी पैदा हो जाती थी तो बाप को कहता था तुझे शर्म नहीं आती बेटी का बाप है, और अबू जहल बाप के हाथों से अपनी बेटी को कत्ल करवाता था, तो कौन बदतर हुआ? उस तरफ एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरफ अबू जहल जैसा फिरौन, बुतों की पूजा करने वाले, तमाम वन मैन अगेंस्ट द होल वर्ल्ड। उस वक्त में आप अंदाज़ा लगाएं किस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बोझ होगा, किस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा जा रहा होगा, किस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकने की कोशिश की जा रही होगी, किस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान को ख़तरा लाहक होगा, किस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त को ख़तरा लाहक होगा। इसके ऊपर क्या करना था? वली रब्बिका फसबिर, और सब्र किसके लिए करें? अल्लाह साथ एहसान भी बता रहा है, ये नहीं कहा वलिल्लाहि फसबिर, क्या कहा है? वली रब्बिका फसबिर। मैंने आपको बताया था कि जब भी कुरान में अल्लाह अपना जिक्र करे तो आपने नोट करना है कि किस वर्ड से किया, उसके भी पीछे एक मकसद होता है। फरमाया वली रब्बिका फसबिर, क्यों सब्र करें? इसलिए कि हमने आपको पैदा किया, अल्लाह अपना एहसान भी बता रहा है, इसलिए कि हमने आपको खाना खिलाया, इसलिए कि आप यतीम थे हमने आपको ठिकाना आपको सहारा दिया, इसलिए कि आपको रास्ते की तलाश थी, अल्लाह ताला ने आपको रास्ता दिखाया, वही भेजी, इल्म दिखाया, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने छत दी, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अच्छी जोजा हज़रत खतीजा दी, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने दूध पिलाई का दाई का बंदोबस्त फरमाया, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम तर अल्लाह ताला ने पूरा परवरिश की। सब्र किसके लिए करें? वली रब्बिका फसबिर, हमने आपको पाला पोसा, जवान किया है, सब कुछ किया है, अब आप हमारे लिए ज़रा सब्र करें। अल्लाह ताला का एहसान तो कोई भी नहीं उतार सकता, अल्लाह ताला का एहसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बहुत ही ज़्यादा था और उनकी उम्मत पर भी है, लेकिन अल्लाह ताला अब रेफरेंस दे रहा है कि हमने आपके साथ हमेशा अच्छा किया, आइंदा भी अच्छा होगा। अपने अल्लाह के लिए आप क्या करें? सब्र करें। इसके बाद ये हुआ, अब एक छोटी सी कहानी सुना के फिर हम ख़त्म कर लेंगे। आप इसमें से निकालें सूरह नजम, वन नजमी इज़ा हवा, इधर ही बैठे रहो उसमें, आप इधर ही बैठे रहो। अच्छा जी, अब ये हुआ कि ये दूसरी वही थी, फिर इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी अभी गारे हिरा जाते रहते थे, तो एक दफ़ा ऐसे हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से निकले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने आवाज़ दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे पीछे दाएं बाएं देखा, कोई नज़र नहीं आया, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ध्यान में आ गए, तो फिर दोबारा किसी ने आवाज़ दी, ए मोहम्मद, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर उधर देखा, आपको कोई नज़र नहीं आया, जज़ाकअल्लाह। तो फिर तीसरी दफ़ा जब ऐसे ही मामला हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामने देखा, तो उफक आपने देखा है, अगर आप ऊंची जगह पे हों, खुली जगह पे हों, मैदानी इलाके में, तो उफक होता है, यूँ आप देख रहे हैं तो जितना भी आपको नज़र आ रहा है ना, राइट टू लेफ्ट, जितने मैक्सिमम आपकी आँख देख सकती है, वो क्या होता है? उफक, जहाँ ज़मीन बिल्कुल एंड टू एंड, अभी पिछले दिनों हम कराची समंदर पे थे तो बिल्कुल प्लेन था, वो बिल्कुल इस साइड से लेकर इस साइड तक सारा पानी नज़र आ रहा था, बिल्कुल कॉर्नर ऐसे ज़मीन का नज़र आ रहा था, ये क्या होता है यार? नाम मुझे बहुत मुश्किल से याद रहते हैं यार, यार थक गए हैं, इधर आ जाए ना। हाँ शायद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उफक पे दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे एक शख्सियत थी जिनके पर मशरिक से मगरिब तक फैले हुए थे, वो कौन थे? ले लो आके एक घूम कर लो, ठीक है, कौन थे? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। ये दूसरी वही के बाद हुआ। अब आपको जो हमने पहले चैप्टर में, पहले लेसन में इंट्रोडक्शन पढ़ा था वो क्या था खिज़र? हमने ये कहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के इवेंट्स के हिसाब से हम कुरान को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो हमें बड़े अच्छे तरीके से बात समझ आ जाएगी, ठीक है? तो आ रही है समझ के नहीं? हाँ, नींद के साथ साथ समझ भी आ रही है। अच्छा, तो वो दो घंटे, डेढ़ दो घंटे क्लास चल जाती है, अब देखिए ख़त्म होने वाली है एक घंटे में।
तो दूसरी वही के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा मामला हुआ कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी असली सूरत में देखा। और ये वो बार बार रिमाइंडर्स हैं, जैसे अभी मैंने कहा कि इस कदर मुखालफत सारी दुनिया के इंसान और शयातीन और तमाम तर फोर्सेस, और इधर सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले। तो इस वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी रिमाइंडर्स की ज़रूरत थी कि आप बिल्कुल सही हैं, आप बिल्कुल सही हैं, आप बिल्कुल सही हैं, सब गलत लग रहा है, सब आपकी मुखालफत कर रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन आप ही सही हैं, बाकी सब गलत है। वो रिमाइंडर्स अल्लाह ताला बार बार दे रहा है, बार बार दे रहा है कि आपको पालने वाला आपका रब है और उसने अलग से पैदा किया। ये अब वो हिंट्स हैं जो कोई और नहीं बता सकता था, किसी को पता ही नहीं था इंसान अलग से पैदा होता है, उस दौर में तो साइंस और टेक्नोलॉजी थी ही नहीं, ठीक है। और ये वो अल्फाज थे जो अल्लाह के अलावा कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता था, किसी को इतनी हैसियत ही नहीं है, किसी की इतनी औकात ही नहीं है, किसी को इतनी समझ और फहम ही नहीं है, ये सिर्फ़ अल्लाह के शायान शान है कि इस अंदाज़ में मुखातिब कर सके। तो फिर ये जो सूरतुल नजम है ना, ये नुज़ूल के हिसाब से तो 23वें नंबर पे आती है, लेकिन इसमें वाकया वो दूसरी वही के बाद वाला है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन को उनकी असल सूरत में देखा। तो हमने वो पढ़ा तो सूरतुल मुदस्सिर को कि कुछ आयात को है, लेकिन बेहतर है कि उससे करीब करीब जो जो हमें कुरान से चीज़ें मिलती हैं हम साथ साथ पढ़ लें, क्योंकि इस 20 दिन की क्लास में हम मुकम्मल तफसीर तो नहीं पढ़ सकते, लेकिन ये जो पिक्चर है ना हमारी पूरी क्लियर हो जाएगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उसी साल हाथियों वाला वाकया हुआ, फिर साथ साथ में वो जो पूरा जुग्राफिया उसमें समझ आ जाता कि जैसे जिन्नात के बाद इंसान था, फिर बनी इसराइल के बाद बनी इस्माइल, और फिर एंड में हम देखेंगे कि अरबों के बाद अगर क्या हुआ क्या होगा, ठीक है, वो जो मैंने आपको कल बताया था कि ब्रैकेट्स क्लोज होंगे। तो अब उसमें जब दूसरी वही के बाद क्या वाक़या हुआ, तो आप अल्लाह ताला ने उस वाक़े को भी वही की सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया और हमारे लिए एक रेफरेंस बन गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन नजमी इज़ा हवा, अल्लाह ताला ने इसके अंदर बड़ी खूबसूरत एक वो राइमिंग है, रिदम है। आप पढ़ते हैं ना तो आपको बड़ा मज़ा आता है। सूरह ताहा में भी है, सूरह नजम में भी है, और कुरान की सूरतों में भी है। वन नजमी इज़ा हवा, अल्लाह ताला ने सितारे की कसम खाई है, इज़ा हवा जब वो गायब हो जाए। मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ उससे लिया है कि शाबे साकिब जब फेंका जाता है, देखा है किसी ने तारा टूटते हुए? हाँ, शाबे साकिब क्लास से भी गए अक्सर ऐसे गायब होते हैं। अच्छा शाबे साकिब जो आपके हैं उनकी बात कर रहा हूँ। अच्छा खैर, शाबे साकिब क्यों फेंके जाते हैं? वो शैतीन को मारे जाते हैं ताकि वो आसमान की तरफ ना बढ़ सकें। कुछ ने वो मुराद लिए हैं, कुछ ने उन सितारों से मुराद लिया है, कुछ मुफस्सिरीन ने जिनकी पूजा करते थे वो लोग, कि अल्लाह ताला बता रहा है कि असल में वो अल्लाह की मखलूक हैं, उनकी पूजा जायज़ नहीं है। एक और मकसद जो जहन में आता है वन नजमी इज़ा हवा का, कि जैसे अंधेरा होता है ना तो उसमें शम्मा जलती है, हम बार बार जिक्र कर रहे हैं, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म की रोशनी लेकर आए जहालत में। तो ऐसे ही था कि अब वक्त आ गया है, जब रोशनी आती है तो अंधेरा छट जाता है, जब अंधेरा छट जाता है तो सितारे गुम हो जाते हैं। वन नजमी इज़ा हवा, कसम है सितारे की कि जब वो गुम हो जाए, यानी कि अब अंधेरे के बाद रोशनी का वक्त आ गया है। मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा, अल्लाह ताला इंसानों को बता रहे हैं कि इंसानों, ऐ मक्का के लोगों, आपका जो यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही अल्लाह दे रहा है, इतनी खूबसूरत बात है, मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा, कि आपके ये जो साथी हैं, आपके जो दोस्त हैं, ना ही ये गुमराह हैं, ना ही ये भटके हुए हैं, ना ही ये बहके हुए हैं। कितने मज़े की बात है, अगर शुमाइल कुछ करे सारे क्लास फेलो कहें कि ये देखें शुमाइल ने क्या कर दिया है, और ऊपर से फैज़ान आ जाएं और कहें कि क्या हो गया शुमाइल सही कह रहा है, तो कितनी सादत की बात है ना कि शुमाइल को लगे देखें मैंने सही बात की थी, सबको गलत लग रहा था देखें, लेकिन मेरे टीचर ने भी, मेरे नाज़िम साहब ने भी मेरी सपोर्ट में आके गवाही दी है कि आप लोगों को क्या हो गया, शुमाइल ही तो सही कह रहा है, आप सब गलत है। इतनी बड़ी सादत और इतनी मोहब्बत के अल्फाज हैं ना, मा ज़ल्ला साहिबुकुम ममा गवा, आपके जो ये जो दोस्त हैं, साहिबुकुम अल्फाज भी बड़े खूबसूरत हैं, आपके ये जो दोस्त हैं
दोस्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक तो सबके दोस्त थे, सादिक थे, अमीन थे, सबके साथी थे, लेकिन वो एकदम उनको बुरा भला कहने लगे थे। तो अब अल्लाह ताला उनको प्यार से समझा रहा है, मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यन्तिकु अनिल हवा। यन्तिकु क्या होता है, मंतक किसको कहते हैं, लॉजिक। इफ़ एक्स इज इक्वल टू वाई, वाई इज इक्वल टू जेड, देन एक्स इज इक्वल टू जेड, ठीक है ना, समझ आई। ये लॉजिक है कि अगर काला सफ़ेद के बराबर है, सफ़ेद पीले के बराबर है, तो इसका मतलब हुआ कि काला पीले के बराबर है, एक लॉजिक है। लॉजिक से लोग बड़ी चीज़ें प्रूव करते रहते हैं और वो ज़रूरी नहीं होती ठीक हो, लगता है कि ठीक है वो लॉजिक, मंतक जिसको कहते हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि बात ठीक हो, लेकिन मंतक से, अल्फाज के हेर फेर से, इधर उधर से बातें जोड़ जाड़ के, बातें बना के वो चीज़ को सही प्रूव कर देते हैं, ज़रूरी नहीं होता कि वो ठीक हो। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं वमा यन्तिकु अनिल हवा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से लॉजिक्स नहीं दे रहे, अपने पास से वो बातें बनाकर नहीं कह रहे, अल्लाह ताला गवाही दे रहा है। इन हुआ इल्ला वहयु यूहा, ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को, आप सबको बातें बता रहे हैं, ये क्या है, वही है, यूहा, जो अल्लाह ताला की तरफ से भेजी जाती है। यहाँ पर ये बात, ये मैंने क्यों सूरतुल नजम निकाली है, ये वाकया है जिब्रील अलैहिस्सलाम को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी रियल फॉर्म में देखा था। अल्लमहू शदीदुल कुवा, वर्ड कौन सा है, वही का नहीं आया, अल्लमहू शदीदुल कुवा, यानी वो इल्म है जो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह से लेकर आते हैं। इल्म क्या होता है, अल्लाह ताला की तरफ से जो चीज़ आती है वो क्या होता है, इल्म होता है। उसके अलावा जितनी चीज़ें आप ये डिग्रीज, मैथमेटिक्स, फ़िलासफ़ी, टेक्नोलॉजी, साइंस, जो कुछ भी पढ़ते हैं, ये सब क्या होती हैं, मालूमात होती हैं। इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है, समझ आ रही है बात। ये आप असरी तालीम पर नहीं फिट कर सकते, ये अहादीस अल्लाह की पहचान के लिए हैं। असरी तालीम पर भी फिट कर सकते हैं, लेकिन उस तर्ज पे नहीं जिस तरीके से ये असरी तालीम, मॉडर्न एजुकेशन आपको दी जा रही होती है। असल मॉडर्न एजुकेशन देने का तरीका ये है कि आप साइंस इस रेफरेंस से बताएं कि ये अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों का इल्म है। अगर आपको साइंस और टेक्नोलॉजी अल्लाह की तरफ लेकर जा रही है तो ये इल्म है, अगर वो अल्लाह से दूर कर रही है, जैसे वो शाबे साकिब लिटरेचर का जिक्र करते रहते हैं, तो वो इल्म नहीं है, वो जहालत है, वो बाकायदा जहालत है। वो जो एडम एंड ईव के नावल की वो बात करें, वो बाकायदा जहालत को किताबों में लिख देने से वो इल्म नहीं बन जाता, समझ आ रही है। लात मनात उज़ा की चीज़ें वो अगर लिख दें कि बुध को पूजने से ये होता है, देवी से ये होता है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, तो वो जहालत ही रहेगी, किताबों में लिखने से इल्म नहीं बन जाएगा। इसी तरह जो इल्म आपको अल्लाह से दूर करे वो जहालत है, किताबों में लिखने की वजह से वो इल्म नहीं बन जाएगा। इल्म सिर्फ वही है जो बंदे को रब की पहचान दे, इस्माइल सही कह रहा हूँ। इल्म क्या है, जो आपको इस नीली छत से, आसमान से ऊपर भी देखना सिखाए। मालूमात क्या है कि आपको कहे कि बस ये गिलास मैंने यहाँ रखा है तो गया है, ये भूल जाए कि ये गिलास कहीं से बना भी है, कहीं से आया भी है, कहीं से ख़रीदा भी गया है, वहाँ से यहाँ भी आया है, मेरे यहाँ से रखने से क्या हो गया, इतना सारा इसके अंदर रेफरेंस मौजूद है, वो ना भूले, ये होगा इल्म, समझ आ रही बात। तो इल्म किसने, किसके ज़रिए अल्लाह ताला ने भेजा, शदीदुल कुवा, कवि किसको कहते हैं, ताकतवर, शदीद बहुत ज़्यादा, ठीक है, शदीदुल कुवा जो बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं, यानी जिब्रील अमीन सबसे ज़्यादा मुकर्रब फरिश्ते हैं, अल्लाह ताला ने उनको बहुत ज़्यादा ताकत बख्शी है, वो वही के लाने में भी या अल्लाह ताला की तरफ से कोई भी हुक्म हो उसको बजा लाने में कोई कमी नहीं करते, और उनको उसकी मुकम्मल स्ट्रेंथ अल्लाह ताला ने दी हुई है। ज़ू मिर्रतिन फस्तवा, फिर वो जो जिब्रील अलैहिस्सलाम जो थे उनकी बात हो रही है, ज़ू मिर्रतिन वही उनकी जो ताकत की बात हो रही है, फस्तवा पस वो खड़े हुए, यानी वो जो उफक था ना, हाँ, उसके ऊपर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम खड़े हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपनी आँखों से उनकी असल फॉर्म में देखा। वहुआ बिल उफुकिल आला, वो पूरे उफक पे फैले हुए थे, उफुकिल आला वो पूरे उफक पर फैले हुए थे, उफुकिल आला यानी उफक से ऊपर की तरफ पूरे नज़र आ रहे थे, उफक से नीचे तो ज़मीन होती है नज़र नहीं आता, हाँ। सुम्मा दना फतदल्ला, फिर वो करीब हुए और आगे बढ़े, फ़काना क़ौब क़ौसैनी औ अदना, फिर वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम इतना करीब आ गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो कमान के फासले पर रह गए या उससे भी करीब आ गए।
फ़ाउहा इला अब्दिही मा औहा, और यही वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम है जो अल्लाह ताला से वही लेकर आते हैं और वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते हैं। अब आपने सुना होगा, कुछ उलमा में नाम लिए बग़ैर कहता हूँ, वो इन अल्फाज को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह के साथ मुलाकात पर वो लगाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। वजदान में कोई ऐसी बात कर देना वो नौज़ुबिल्लाह गलत है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कही, सहाबा ने नहीं कही। सुम्मा दना फतदल्ला फ़कान क़ौब क़ौसैनी औ अदना, ये हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात की बात हो रही है, ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह के साथ मुलाकात। समझ आ रही है? आप स्पीचेस सुनते होंगे, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा यहाँ पे, वो लोग कुछ उलमा जो बहुत ऑथेंटिक भी माने जाते हैं, सब कुछ भी हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह के मुलाकात को इस तरह बिलमुशाफा मुलाकात करार देते हैं, ये बिल्कुल गलत है। हमें हदीस से पता चलता है कि जिसने भी ऐसी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब की कि उन्होंने अपनी आँखों से अल्लाह को देखा था, उसने झूठ बोला। अल्लाह ताला को कोई भी इंसान अपनी ज़िंदगी में आँखों से नहीं देख सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी जब पूछा गया और सहाबा से भी जो हमें रवायात मिलती हैं, तो यही बताया कि मैंने दिल से अल्लाह ताला को देखा, आँखों से नहीं देखा। वो हम मरने के बाद ही देख सकेंगे, ठीक है। और ये जो लोग कुछ इसको करते हैं ना, अल्लाह ताला से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात को आँखों से देखने वाली मुलाकात कहते हैं, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े से भी नगेट होती है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी नबी होते हुए अल्लाह ताला ने नहीं देखने दिया था। जब तजल्ली अल्लाह ताला ने की थी पहाड़ के ऊपर, तो पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गया था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला को नहीं देख सके थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये जो करते हैं ना, उसकी वजह से एक तो गलत है, गुनाह है, खाम ख्वाब शौक़ में मोहब्बत में गुलूव कर देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से इस तरह बिलमुशाफा मुलाकात की, नौज़ुबिल्लाह ऐसा नहीं हुआ था। तो दूसरी बात ये करते हैं कि दज्जाल का रास्ता खोलते हैं, क्योंकि दज्जाल भी यही कहेगा कि मैं नौज़ुबिल्लाह खुदा हूँ और तुम सब मुझे देख रहे हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल खुदाई का दावा करेगा और कोई भी इंसान अपने खुदा को नहीं देख सकता इस ज़िंदगी में, मरने के बाद ही देख सकेगा। समझ में आ रही बात? तो ये हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात का वाकया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील को कितनी दफ़ा उनकी असल सूरत में देखा था? वैसे तो देखते रहते थे, हज़रत जिब्रील आते थे ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आते थे कि नहीं? कैसे आते थे? वही लेकर आते थे। कभी वही में मुलाकात नहीं होती थी, वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब और रूह पर उतरती थी, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उतार रहे होते थे। लेकिन कभी कभी इंसानी सूरत में भी आते थे, और एक सहाबी की सूरत में आते थे, और उन सहाबी का नाम क्या था पता है किसी को? उनका नाम था हज़रत वाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। क्या नाम था हज़रत? ये नोट कर लें आप लोग, मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे। हाँ, हज़रत वाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की सूरत में आते थे। खैर, तो दो दफ़ा ऐसे हुआ, ओह मैंने खुद ही बता दिया मैं तो आपसे पूछने वाला था, दो दफ़ा ऐसे हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन को उनकी असल सूरत में देखा। कितनी दफ़ा हुआ? दो दफ़ा। एक दफ़ा कहाँ हुआ? गारे हिरा के बाहर। दूसरी दफ़ा कहाँ हुआ? हाँ जी, मेराज पे। कहाँ पे? मेराज पे, ठीक है जी। वो वाक्या भी यहाँ पर मौजूद है, फ़ाउहा इला अब्दिही मा औहा, आपके लिए भी आ जाए। पिलाएं जी इनको, ये भी थक रहे, पिलाएं पिलाएं इनको दें। अच्छा, मा कदबल फुआदु मा रआ, तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ देखा, मा कदबल फुआदु मा रआ, तो आपके दिल ने गवाही दी कि जो कुछ मैं देख रहा हूँ वो हक है। इंसान ये भी तो सोच सकता है ना कि धोखा लग रहा है मुझे, शायद मेरा वहम है। तो अल्लाह ताला बता रहा है कि
आंखों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे, उनका दिल गवाही दे रहा था कि ये जो मैं देख रहा हूँ ये बिल्कुल हक है, हज़रत जिब्रील अमीन को ही मैं देख रहा हूँ, एक फ़रिश्ते को देख रहा हूँ, और इस कदर बड़े और तवीलुल कामत और इस कदर वसी और इस कदर अजीम और बड़ा अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहि सलाम को पैदा फरमाया। अफ़ा तुमारूनहू अला मा यरा, क्या वो देख क्या तुम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस मामले में बहस और झगड़ा करते हो जो कुछ उन्होंने देखा था, हालांकि अल्लाह ताला खुद गवाही दे रहा है कि जो कुछ उन्होंने देखा था वो बिल्कुल सही था। यहाँ पे अब आ गया वला कद रआहु नज़लतन उखरा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वहीं देखा था, फिर अल्लाह ताला बता रहा है कि उन्होंने दूसरी दफ़ा भी देखा था हज़रत जिब्रील अमीन को उनकी असल सूरत में, इंदा सिदरतुल मुंतहा, जब सिदरतुल मुंतहा के पास मेराज की रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो गए थे, तो उस वक्त में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी असली सूरत में देखा था। ठीक है जी, समझ आ गई अभी तक बात के नहीं आई? अब्दुल अहद को सबसे ज़्यादा समझ आई है, है ना अब्दुल अहद, समझ आ रही है बात? वही का सिलसिला शुरू हो गया और वही में भी अब बार बार अल्लाह ताला कन्फर्म कर रहा है, गवाही दे रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजबूत कर रहा है कि आप बिल्कुल ठीक हैं, आप मजनू नहीं हैं, बिल्कुल हक पर हैं। और ये वो इल्म है, ज़ाहिर है जहालत में मोमबत्ती अंधेरे में रोशनी दिया जलाएंगे तो वो तो जहालत को तो बुरा ही लगेगा, वो सब गलत लगेगा, लेकिन जब अल्लाह ताला गवाही दे रहा है, अल्लाह ताला अपने आप को रब कह रहा है कि मैंने आपको पाला, इन सबको पाला पोसा, इनको तमाम ज़रूरियात इनकी पूरी की, जिसने ये सब कुछ मुहैया किया वो गवाही दे रहा है कि आप बिल्कुल हक पे हैं, वन मैन अगेंस्ट द होल वर्ल्ड। इवेंचुअली फिर अल्लाह ताला ने साबित करके दिखाया, जैसे अभी हमने पढ़ा भी है सूरतुल कलम में, कि बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि मजनू कौन है और हक पे कौन है, और इवेंचुअली पता चल गया कि हक पर कौन था। वो जो जाहिल थे उनका कोई नाम लेने वाला भी आज तक नहीं है, वो एक गाली बनकर रह गए हैं, उनको अल्लाह ताला ने ज़िल्लत और रुसवाई से दोचार किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो इल्म अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया था वो आज भी दुनिया में रोशन है, उससे सब लोग फैज़ पा रहे हैं, और पूरी दुनिया में वो कायम एक बहुत बड़े हिस्से में हो चुका, और दुनिया की मिसाल लपेटे जाने से पहले अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम होकर रहेगा। और इसी मकसद के लिए कुरान आया, और इसी सीक्वेंस में हम पढ़ रहे हैं कि अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम होना चाहिए। अगर इस्लाम ताकत में नहीं है, वो अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का हुक्म नाफिज नहीं कर सकता, तो वो मजूसियत तो हो सकती है, वो यहूदियत तो हो सकती है, वो नसरानियत तो हो सकती है, वो शिर्क तो हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, वो इस्लाम नहीं है। इस्लाम का मतलब है अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का हुक्म, अल्लाह का निज़ाम। और ये जो कुरान पाक है ये इसीलिए नाजिल हुआ, मकसद क्या है? अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम किया जाए। और यह सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर शुरू हुआ और जाकर मुकम्मल होगा दुनिया की बिसात लपेटे जाने से फौरन पहले, जब ब्रैकेट्स ये क्लोज़ होंगे, वो सारा भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वलमुस्लिमात वलमुमिनीन वलमुमिनात। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद वअला आलिही वअस्हाबिही वअहलि बैतिही अजमाइन।